वैसे तो खांसी होने के बहुत से कारण होते हैं, जैसे सर्दी लगना, शरीर की इम्यूनिटी पावर कम हो जाना या ठंडा गर्म खा लेना वगैरह वगैरह। तो खांसी को ठीक करने के लिए एक सरल घरेलू उपचार का प्रयोग जरूर करें। आप 5 से 7 मुनक्के लें और उन मुनक्कों के बीज निकालकर फेंक दें। बाकी बचे हिस्से को तवे पर सेक लें। अब गर्म किए गए एक एक मुनक्के में एक एक काली मिर्च भरें और इन्हें खूब चबा चबा कर खाएं। दिन में 2 बार, सुबह और शाम। आपकी खांसी एकदम छूमंतर हो जाएगी। डायबिटीज या किसी भी बीमारी के इलाज के लिए हमसे जरूर जुड़ें।